अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम जवाद हसन है। मैं चकवात से तल्लुक़ रखता हूँ। आज से तकरीबन 2 या 3 साल पहले मेरा रोड एक्सीडेंट हुआ था बाइक पे। तो ये मेरे जो घुटने के जो है ना टिशू वो फ्रैक्चर हो गए थे। तो हमारे चकवाल के डॉक्टर हैं, उन्होंने मुझे रिकमेंड किया कि आप जाएं इस्लामाबाद डॉक्टर हनीफ चौधरी साहब के पास, उनको जो है अपना चेकअप करवाएं। तो मैं यहाँ पे आया तो पहले मेरी एमआरआई वगैरह हुई, तो फिर उसमें जो है ना वो सामने आ गया जो भी मसला था। तो डॉक्टर साहब ने मेरा ऑपरेट किया है। तो अब तकरीबन 2 अढ़ाई माह हो गए हैं इस ऑपरेट को। तो इस थोड़े से अरसे में मैंने जो है ना काफ़ी रिकवर किया है। अब मैं ठीक ठाक चल फिर सकता हूँ और अपना जो काम वगैरह है वो कर रहा हूँ। तो अभी मुझे कोई इस तरह का मसला वगैरह नहीं है। तो मेरे जितने भी दोस्त अहबाब हैं, मैं उनको ये रिकमेंड करूँगा कि आप आएँ डॉक्टर हनीफ चौधरी साहब के पास। आपका जो भी मसला है, कोई स्पोर्ट्स सर्जरी या कोई हड्डी वगैरह का मसला, तो डॉक्टर साहब के पास आएँ और अपना चेकअप करवाएं। इंशाल्लाह आप जो है ना सेहतयाब हो जाओगे।